Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. तो हेलो दोस्तों, कैसे हो? एक बार से फिर से स्वागत आपका एक क्रेजी एक्सपेरिमेंट में। तो आज की इस वीडियो में क्या खास हम जल्दी से जान लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे हाथ में ये एक सुतली बॉम्ब और इसके साथ है ये एक गुब्बारे का पैकेट। तो इसके अंदर से जो है सबसे पहले जो हम एक गुब्बारा जो है वो निकाल लेते हैं। तो ये रहा हमारे पास ये गुब्बारा। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, सिंपली जो हम इसके अंदर भरेंगे पानी, और पानी के भरने के बाद जो ये गुब्बारा फूल जाएगा, उसके बाद जो है इस सुतली बॉम्ब को जो इसके साथ फोड़ेंगे। यानी वाटर बलून जो है इसके अंदर पानी भरने के बाद जो है ये भर जाएगा वाटर से, पानी से। उसके बाद इस सुतली बम को इसके साथ फोड़ेंगे। तो वीडियो जो है काफ़ी मज़ेदार रहने वाली है। आप जो है शुरू से लेकर ये लास्ट तक वीडियो देखते रहिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि आपने अभी तक इस चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर दीजिए सब्सक्राइब, और खासकर उस नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेके आऊँ और वो आप तक पहुँच सकें। तो चलिए, आपने जो है चैनल को सब्सक्राइब कर दिया तो हम जो अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for. I am restricted, fixed upon the way. I need to kick the habit that my mind is breathing. All I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. चलिए अब दोस्तों देख लेते हैं क्या हुआ है। कैमरा जो है वो काफ़ी नज़दीक था, इसकी वजह से जो है लास्ट में जो है इसके जो है कैमरे पे जो है वो पानी आ गया थोड़ा सा। इसकी वजह से जो लास्ट की जो है वो थोड़ी सी अच्छी नहीं बनी वीडियो। लेकिन आप देख सकते हैं धमाका जो है वो काफ़ी ज़बरदस्त था, जिसकी वजह से आप देख सकते हैं पानी जो है वो बिल्कुल बिखर चुका है। और ये हमारे पास यहाँ पे जो है गुब्बारे के जो है कुछ हिस्से जो है गुब्बारे के जो कुछ हिस्से आप देख सकते हैं मेरे हाथ में जो है वो बच गए हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं, और खासकर इस चैनल को आपने अभी तक नहीं किया सब्सक्राइब तो कर दीजिए सब्सक्राइब, और खासकर इस वीडियो को कर दीजिए लाइक। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।